Hello guys, welcome to today's session in Quantsup. Today we will be learning about if big capital is important or big returns are important, right? But before telling you the answer, if you are new to the channel, you can go in the description. There is a link below. With the help of that, you can download and install the Quantsup web application. After successful registration, you will get some free tools in the application that you can use for your trading. Right now also in the application we have a video library. Okay, so we have made multiple videos for you on various Pro Plus tools as well as on the strategies. Right now these videos are available on multiple languages like English, Hindi, Gujarati, Marathi and Tamil. Right, so you can set your preference, and at any point of time if you guys feel like you are having any kinds of doubts or query, so you can go in the support section, and in the support section we have our contact number as well as our email ID, right? So you can contact us and we will be there to sort your queries out. Right now let's get back to today's session, that is if the big capital is important, okay, the big capital is important or the big returns are important. Okay, big returns, right? Now, if a person is having a 5,000 rupee, right, and he is expecting, right, he is expecting a profit of 3,000, right, which is more than 50%, right, more than 50% of his capital, right. So it means he is expecting a big returns. Okay. Similarly, if a person is having a 1 lakh rupee, right, and he is expecting a profit of 3,000 rupee, right. So it is approximately the 3%. Right, and when we are seeing here, he is expecting a profit of more than 50%, right, and he is expecting a profit of 3%, right. Now when we want to earn more profit, at that time the more risk is always included, right? More risk will include. Why? Because then he will have a good target, you can say a risk reward ratio of 1:5 or 1:6. He has to take the risk reward ratio of more than 1:4, right? Only then he will be able to get a profit of more than 50%, or you can say at least 50%, right? But in this scenario, if a person is having 1 lakh rupee and he is targeting for 3k only, right, 3% in the market, right, so his risk reward ratio, it can be 1:1 or can be less than that also, right? But I'll prefer to keep your risk reward ratio to 1:1 or 1:2 at least, right? Okay. Now here I can see if we are targeting for low returns, or you can say a moderate or a realistic returns. Okay, realistic zyada bolna better rahega. To main 1 lakh pe agar 3000 ka bhi profit expect kar raha hu, so it is more realistic than expecting a 3k returns in a 5k capital, right? So what I'll do, if at any point of time I am taking 1:1 risk reward ratio, right, and market meri sentiments ka again chal gaya, right, and I will bear a loss of 3000, so still I have a capital of 97,000 jisse main isko kabhi bhi recover kar sakta hu. Okay, if market will be in my sentiments, okay, in my market will be in my direction, at that time I can easily bear that loss, right? But here if I'm targeting 3k as my profit, and at least if I'm taking a 1:1 or 1:2, so if I'll bear a loss, I will bear a loss of 3k. Now I have a capital of 2k and it will be very difficult for me to increase my returns on this capital. ठीक है, क्योंकि इस कैपिटल में यू कैन ओनली बाय, अगर आप निफ्टी बैंक निफ्टी में भी ट्रेड करोगे, सो यू विल ओनली बी एबल टू बाय द ओटीएम ऑप्शंस. ठीक है, ओटीएम ऑप्शंस में आप वहां पे जाओगे, राइट? सो दैट इज वन ऑफ द थिंग. नाउ द सेकंड थिंग इज दैट इफ एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम यू आर ट्रेडिंग एंड यू आर हैविंग अ लॉस ऑफ 4%, और यू कैन से यू आर हैविंग अ लॉस ऑफ 20%. ठीक है, आपने 20% का लॉस ले लिया, ठीक है, तो आपका कैपिटल गिर जाएगा. नाउ योर कैपिटल इज 80%, ठीक है, योर कैपिटल वाज 100%, ओके, एंड 100% में से आपको यू गॉट अ लॉस ऑफ 20%, सो नाउ योर कैपिटल इज 80%, राइट? नाउ अभी वापस कैपिटल को 100% बनाने के लिए, वापस कैपिटल को टू मेक द कैपिटल अगेन एट इट्स 100%, जो आपका कैपिटल था वहां पे बनाने के लिए, अगर आपको पहले 20% का लॉस हुआ था, so now what you need, you will need a 24.5% approx. ठीक है, approx आपको इतना movement चाहिए होगा. When the market fall, जब market का fall हुआ, you bared a loss, उस time पे the market fall 20%, but you want to make your capital back to 100%, मतलब अगर आपने 1 लाख लिया था,
ठीक है, 1 लाख लिया था और अब आपके पास सिर्फ 80,000 बचा हुआ है, तो अपने कैपिटल को वापस 1 लाख बचाने के लिए नाउ यू नीड अ मोमेंटम ऑफ 24.5% का, जबकि जब मार्केट गिरा था तब सिर्फ आपको 20% मार्केट गिरा था, बट अब जब मार्केट ऊपर जाएगा सो यू नीड 24.5% का मार्केट को मूवमेंट देना पड़ेगा, सो दैट यू कैन मेक योर कैपिटल बैक टू 1 लाख जो आपकी स्टार्टिंग में थी, राइट? सो दिस इज द थिंग विच मैनी ट्रेडर इग्नोर्स और मैनी ट्रेडर्स आर अनेबल टू फाइंड आउट, राइट? सो दिस इज वट आई विल टेल यू एंड दिस इज वट आई टेल यू सम यू कैन से सम स्ट्रैटेजीज और सम ऑप्शंस हाउ यू कैन ट्रेड परफेक्टली एंड विद अ बिग कैपिटल एज वेल, ठीक है? एंड वी विल बी मेकिंग अ रियलिस्टिक अप्रोच जहां पे हम कम प्रॉफिट, ठीक है, कम तो नहीं, एक मॉडरेट प्रॉफिट को लेके चलेंगे, राइट? बट वी विल मिनिमाइज अवर रिस्क एज वेल. Okay, now for that, there are one or two things that we have to see. Okay, the first thing is that how many trades should you take? Okay, the first thing is the number of the trades. Number of trades. Okay, now when we are talking how many trades should we take, so the first thing is that you should have a strategy for yourself. Right, you should have a strategy for yourself. It can be any strategy. You must be combining 2 or 3 indicators. You must be watching the option chain, anything, right? But your strategy should be giving you the entry and exit point perfectly, and it should be having a strike rate of more than 60% ka usme strike rate hona chahiye. Theek hai? If your strategy is not able to provide you this much of a strike rate, then there is no use to use that strategy in the real application, in real trading. ओके, अगर 60% का भी स्ट्राइक रेट या सक्सेस रेट नहीं दे पा रही है, सो देन यू कैन चेंज योर स्ट्रेटजी. जस्ट डोंट ट्रेड तब तक जब तक यू आर नॉट एबल टू फाइंड अ परफेक्ट स्ट्रेटजी फॉर यू, ठीक है? सेकंड चीज, नंबर ऑफ ट्रेड्स की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है? सो फर्स्ट थिंग इज दैट यू कैन टेक ट्रेड्स. आपकी स्ट्रेटजी आपको दिन में अगर 10 ट्रेड्स भी दे रही है, डोंट टेक 10 out of 10 ट्रेड्स. ओके, यू कैन जस्ट टेक 3 ट्रेड्स. ओके, 3 ट्रेड्स कब लोगे? जब वेन यू आर हैविंग लॉसेस बैक टू बैक, right? For example, let's suppose I am taking a risk reward ratio of 1:2, right? I am taking a risk reward ratio of 1:2. In my first trade, I bared a loss, mujhe loss hua, and when I am bearing a loss, okay, so this is my profit, this is my loss. So I bared a loss, so when I got a loss at that time, what happened? I got a loss of rupee 1, you can say, theek hai? So I got a loss of rupee 1. This was my first trade. Then in the second trade, I again bared a loss, and this time again I got a loss of rupee 1. Okay, according to my risk reward ratio. Now in my third trade, again I bared a loss, and in this loss again I bared a loss of rupee 1. Okay, so overall, mujhe kitne rupee ka loss hua? Mujhe 3 rupee ka loss already ho chuka hai. Okay, and every time I was targeting for rupees 2 as my profit. Right now, if at any time I'll take a trade again, okay, and in case galti se ye profit mein bhi chale jata hai, okay, so I will bear a profit of rupees 2, aur agar main compare karun is 3 se, to still I'll be in a 1 rupee loss, kyunki I am overall having a rupee 3 loss in my 3 trades. Agar chauthe mein mere ko 2 rupaye ka profit bhi hota hai, to still I'll be in a loss. ठीक है, तो इफ यू आर हैविंग बैक टू बैक 3 स्टॉप लॉसेस इन अ डे, देन यू कैन स्टॉप ट्रेडिंग एट दैट डे. द मार्केट इज नॉट इन योर साइड, ओके, द स्ट्रेटजी इज नॉट इन योर साइड, सो यू कैन कंटिन्यू टुमारो, डे आफ्टर टुमारो, बट नॉट दैट डे, राइट? अगर आप 1:2 का भी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो लेके चलते हो, सो आप अपनी कैपिटल को वापस नहीं ला पाओगे, चाहे 1:2 का लो और 1:3 का लो. एंड इन द मेन टाइम यू कैन ऑल्सो सी इन 3 ट्रेड्स में इफ आई एम हैविंग अ लॉस ऑफ रुपी 3, सो इट मीन्स मेरी कैपिटल भी कहीं ना कहीं कम हो गई होगी. ओके, सो दैट इज वन ऑफ द थिंग कि हाउ मैनी ट्रेड्स यू शुड टेक. ओके, अगर आप 3 ट्रेड्स लेते हो एंड इन 3 ट्रेड्स में से यू गॉट अ स्टॉप लॉस इन दीज 2, इट मीन्स यू आर हैविंग अ लॉस ऑफ रुपी 2. Is third trade, if your third trade goes in positive, okay, if it goes in positive, so you will be having a profit of rupees 2, so then you will get an average cost or aapka profit and loss zero ho jayega, right? So that is why I am telling you to take only 3 trades per day. Theek hai, 3 trades kab? When you are having back-to-back losses in all of them. Theek hai, agar aapka pehle 2 profit mein chale jate hain, 1 loss mein chale jata hai, still you can go for another one. ठीक है, बट इफ यू बेयर 3 लॉसेस, सो डोंट ट्रेड दैट डे. दैट इज वन ऑफ द थिंग दैट यू हैव टू मेंटेन इफ यू वांट अ कंसिस्टेंट प्रॉफिट आउट ऑफ अ बिग कैपिटल.
राइट, एक कैपिटल को मैनेज करना इज मोर इंपॉर्टेंट देन टू गेन द प्रॉफिट. ठीक है, इफ यू डोंट हैव अ कैपिटल तो आप मार्केट में कुछ नहीं कर सकते. ठीक है, पहली चीज. दूसरी चीज कि हाउ यू कैन, ओके, देन देयर इज अ सेकेंड थिंग, जस्ट अ सेकेंड, देन देयर इज अ सेकेंड थिंग, दैट इज योर स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस एंड टारगेट. राइट, स्टॉप लॉस एंड टारगेट. नाउ बिफोर टेलिंग यू स्टॉप लॉस एंड टारगेट, आई टेल यू वन थिंग. इफ यू आर 100 rupees, इफ यू आर हैविंग 100 rupees एज अ कैपिटल एंड यू वॉन्ट टू यूज इट फॉर द ट्रेडिंग, राइट, जस्ट ओनली इन्वेस्ट 70% ऑफ दिस कैपिटल. 70% ऑफ दिस कैपिटल. इफ आई एम हैविंग 100 rupees टू ट्रेड, आई विल ओनली ट्रेड विद 70 rupees एट फर्स्ट, ओके, एंड देन आई विल सेव माई 30 rupees फॉर वर्स्ट केस सिनेरियो, और वेन आई वॉन्ट टू एवरेज आउट माई दिस ट्रेड, तब मैं उसको यूज कर सकता हूँ. ठीक है, तो ये 30% इट विल बी माई बैकअप. ओके, इन केस एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम इफ आई बेयर अ ह्यूज लॉस, इतना लॉस कि मैं 70% को पूरा ही लॉस कर दूं, सो एट द टाइम आई कैन स्टिल यूज दिस 30% एज अ बैकअप. मैं 30% से आई कैन रिक्रिएट माई कैपिटल अगेन. ठीक है, सो दैट इज वन ऑफ द थिंग. नाउ अबाउट स्टॉप लॉस एंड टारगेट. ओके, अबाउट अ स्टॉप लॉस एंड टारगेट. सो फर्स्ट थिंग, मेनी ट्रेडर्स विल टेल यू लाइक यू शुड गो फॉर 1%, और यू कैन चूज 3% एज योर प्रॉफिट, और 2% प्रॉफिट, 1% एज अ स्टॉप लॉस. राइट, नाउ वन थिंग इज दैट इट डजेंट मैटर कितना परसेंटेज आप प्रॉफिट का एक्सपेक्ट करो, कितना परसेंटेज आप स्टॉप लॉस का एक्सपेक्ट करो, देर आर ऑलवेज सम स्ट्रॉन्ग लेवल इन द मार्केट दैट विल ऑलवेज रेसिस्ट यू, दैट विल ऑलवेज रिजेक्ट योर टारगेट एंड ऑलवेज रिजेक्ट योर स्टॉप लॉस. ठीक है, सो देर आर सम सर्टेन लेवल. सो बिफोर गोइंग फॉर द स्टॉप लॉस एंड टारगेट, ऑलवेज एनालाइज द लेवल्स. ठीक है, लेट मी शो यू इन द चार्ट. सो आई एम ओपनिंग कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन हियर, ओके, एंड इन द एनालाइज आई विल डायरेक्टली गो इन द चार्ट ट्रेड इन ऑर्डर. ओके, एंड राइट नाउ आई हैव ओपन द चार्ट ऑफ निफ्टी, एंड लेट मी टेक द टाइम फ्रेम ऑफ 1 minute. ओके, दिस इज द टाइम फ्रेम ऑफ 1 minute. ओके, नाउ सपोज दिस वॉज अ रेसिस्टेंस एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. ठीक है, सो लेट मी ड्रॉ अ रेसिस्टेंस हियर, अ हॉरिजॉन्टल लाइन, एंड दिस वॉज माई रेसिस्टेंस एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. माई मार्केट वॉज टेकिंग अ रिजेक्शन. ओके, यू कैन सी I was having a rejection in all these days, all these time frame. Again, my market took a rejection here, then it took a rejection here, right? So if I'm making my entry at this candle, okay, if I'm making an entry at this candle, I think like this was a very good candle, a bullish engulfing, right? So what I'll do, instead of keeping my stop loss or instead of keeping my target like 1% or 2%, I can maintain my target for this resistance. Ki jo ye resistance hai, wahi mera target hoga. Because I know from this resistance, my market will face a rejection of the price. So, uske upar price ka jana thoda sa mushkil hai. राइट, तो मैं क्या करूंगा, मैं इस जो मेरे की लेवल्स हैं सपोर्ट या रेसिस्टेंस के, उनके हिसाब से अपने टारगेट और स्टॉप लॉस को चूज कर सकता हूं. राइट, इफ अगर एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम अगर मेरा ये जो रेसिस्टेंस है ये यहां पे होता, फॉर एग्जांपल अगर मेरा ये यहां पे ब्रेक हो चुका है, जस्ट अ सेकेंड, अगर मेरा यहां पे ब्रेक हो चुका है, इट गिव मी अ ब्रेकआउट, ओके, देन आई कैन चूज, ओके, नाउ माई नेक्स्ट रेसिस्टेंस इज एट दिस लेवल, ओके, सो आई विल मेक माय टारगेट ये, और इस टारगेट के हिसाब से अगर मेरे को मेरा स्टॉप लॉस ये वाला स्विंग लो है, सो देन आई कैन कैलकुलेट इफ आई एम गेटिंग 1:2 ऑफ रिस्क रिवॉर्ड रेशियो और नॉट. अगर नहीं मिल रहा है, सो देन यू शुड नॉट ट्रेड दैट एंट्री. ठीक है, ऑलवेज मेक श्योर यू विल ओनली ट्रेड एंट्री, वही एंट्री आप लोगे जहां पे यू आर गेटिंग कि आपका जो रेसिस्टेंस है इट इज वो डबल टाइम्स दूर है. मतलब अगर आपका जैसे यहां पे आप एंट्री लेते हो, ठीक है, और ये आपका, जस्ट अ सेकेंड, लेट मी मेक इट क्लियर फॉर यू. ओके, सपोज दिस वॉज योर रेसिस्टेंस एंड यू आर टेकिंग एंट्री एट दिस कैंडल, राइट, एंड सपोज दिस वॉज योर रेसिस्टेंस एंड दिस वॉज योर स्विंग लो. ठीक है, सो यू विल मेक स्विंग लो एज योर स्टॉप लॉस एंड रेसिस्टेंस एट टारगेट. राइट, नाउ इफ दिस विल गिव मी अ रिस्क रिवॉर्ड रेशियो ऑफ 1:1 और मोर देन 1:2, कि मेरा जो रेसिस्टेंस है ये करीबन 2 गुना दूर है मेरे स्टॉप लॉस से, ठीक है, ओनली देन आई विल टेक एंट्री इन दिस ट्रेड, अदरवाइज आई विल नॉट ट्रेड. चाहे जितना मर्जी स्ट्रॉन्ग सिग्नल मेरे को मिल जाए, मैं ट्रेड नहीं करूंगा. ठीक है, अगर मेरा रेसिस्टेंस यहां पे होता, ठीक है, और मेरा स्टॉप लॉस यहां पे होता, इट मींस आई एम गेटिंग अ रिवॉर्ड ऑफ 1 and risk of 2. ठीक है, तो मेरे को जितनी मर्जी अच्छी एंट्री मिल जाए, जितनी मर्जी अच्छी वॉल्यूम यहां पर मिल जाए, ठीक है, जितनी मर्जी अच्छी वॉल्यूम मिल जाए यहाँ पे, जितनी मर्जी अच्छी मेरा कैंडल बन जाए, स्टिल आई विल नॉट टेक दैट एंट्री. राइट, सो दैट इज योर लॉजिक बिहाइंड योर स्टॉप लॉस एंड टारगेट. ठीक है, ऑलवेज मेक श्योर कि देयर आर सम की लेवल्स इन योर चार्ट,
ठीक है. सो यू शुड ऑलवेज बी एनालाइजिंग दोज की लेवल्स. ठीक है, ओके. तो दैट वॉज वन ऑफ द थिंग. नाउ द नेक्स्ट थिंग दैट यू हैव टू टेक केयर ऑफ, दैट इज योर ट्रेलिंग योर स्टॉप लॉस. ओके, ट्रेलिंग योर स्टॉप लॉस. नाउ देयर आर मल्टीपल मेथड्स हाउ यू कैन ट्रेड योर स्टॉप लॉस. ओके, आई विल टेल यू वन ऑफ देम. ओके, सो द नेक्स्ट थिंग इज, जस्ट अ सेकेंड, द नेक्स्ट थिंग इज द स्टॉप लॉस ट्रेलिंग. ओके, स्टॉप लॉस ट्रेलिंग, हाउ यू कैन ट्रेड योर स्टॉप लॉस. राइट नाउ फॉर सपोज आई विल गिव यू एग्जाम्पल, माई मार्केट प्राइस इज 100 rupees राइट नाउ. ओके, माई मार्केट इज ट्रेडिंग एट 100 rupees एंड नाउ यू हैव मेड अ 1:2 रेशियो, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हियर. सो आई एम गोइंग विद द रेशियो ऑफ 1:2. ओके, नाउ व्हेन आई एम गोइंग विद 1:2, जस्ट अ सेकेंड, लेट मी रिमूव दिस चेंज. ओके, सो आई वॉज टेलिंग यू अबाउट द, आई वॉज टेलिंग यू अबाउट स्टॉप लॉस ट्रेलिंग. ओके, स्टॉप लॉस ट्रेलिंग एंड आई विल ट्रेल माई स्टॉप लॉस विद 1:2. ठीक है, आई एम हैविंग अ रिस्क रिवॉर्ड रेशियो ऑफ 1:2 का मैं रिस्क रिवॉर्ड लेके चल रहा हूँ. राइट नाउ माई मार्केट प्राइस वॉज 100 rupees. ओके, एंड नाउ दिस इज माई एंट्री पॉइंट, यू कैन से एट द दिस मार्केट प्राइस आई टुक अ एंट्री. ओके, विद दिस एंट्री विद 1:2 आई विल मेक माई एस एल एज 90 rupees एंड आई विल मेक माई टारगेट एज 120 rupees. Just a second, let me close this. Okay, and now my target is rupees 120. Okay, now at any point of time, if my target has been achieved, agar mera target achieve ho chuka hai, so I will start trailing my SL. Theek hai? So what I'll do, I will start trailing my SL. Now how can I do that? Theek hai? Toh wo main aapko batane ja raha hun. For example, at any point of time, your market is at 120, that was your target. ठीक है, नाउ यू वॉन्ट टू ट्रेल योर स्टॉप लॉस बिकॉज यू थिंक दैट द प्राइस कैन गो फर्दर अपवर्ड, जा सकता है. ठीक है, एंड यू डोंट वॉन्ट टू मिस द मोमेंटम, यू आर वेरी मच श्योर दैट द मार्केट और प्राइस विल गो अप. सो वट यू विल डू, अगर 120 से 122 होता है, इट मीन्स 2%, ठीक है, या फिर 2 point ऊपर गया. ठीक है, तो अब जब वेन योर टारगेट वॉज 120, एट द टाइम योर स्टॉप लॉस वॉज 90. यू कैन सी 90 and 120, राइट. When it moved 2 points up, at that time you will increase your stop loss by 1 point. ठीक है, तो मेरा price 2% 2 से ऊपर जा रहा है, but I'm increasing my stop loss with 1 point. ठीक है, similarly if my price will increase by 2% again, ठीक है, 2 points से और ऊपर गया, again I will increase my stop loss with 1 rupee. ठीक है, तो 122 होगा, I will increase my stop loss to 91. 124 होगा, I will increase my stop loss to 92. ठीक है, 128 होगा, तो आई विल इंक्रीज माय स्टॉप लॉस टू 94. ठीक है, 130 हो जाएगा, तो 130 हो जाएगा, अगेन आई विल इंक्रीज माय स्टॉप लॉस टू 95. ठीक है, तो दिस इज द मेथड हाउ यू विल ट्रेल योर स्टॉप लॉस. ठीक है, नाउ एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम इफ योर प्राइस कम्स बैक, अगर मान लो 130 से, क्योंकि प्राइस तो नीचे आएगा कभी ना कभी, 130 से वापस प्राइस 122 पे आ जाता है, व्हाट विल यू डू? ओके, नाउ 130 से इफ योर प्राइस कम्स बैक अगेन टू 122, इट मींस योर प्राइस हैज मेड अ न्यू हाई 130, राइट, एंड देयर आर मोर चांसेस दैट देयर विल बी सम करेक्शन, थोड़ी सी करेक्शन आएगी, रिटेस्ट किया होगा, बट इट कैन अगेन गो इन द बुलिश डायरेक्शन, राइट, बिकॉज एक मोमेंटम आपको मिल चुका है. सो यू विल नॉट चेंज योर स्टॉप लॉस, आपका प्राइस 130 से नीचे आया है. ठीक है, सो यू विल बी मेंटेनिंग योर स्टॉप लॉस एज 95. ठीक है, आपका प्राइस नीचे आ सकता है, बट योर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस विल नेवर कम डाउन. ठीक है, सो इफ यू आर ट्रेवलिंग एट 95, आप ट्रेल कर रहे थे, सो विल कीप योर स्टॉप लॉस एज 95. ठीक है, चाहे आपका प्राइस अगर 128 भी आ जाए, तभी भी आपका 95 रहेगा, 124 आ जाएगा, तभी भी 95 रहेगा. ठीक है, बट इन केस इट विल गो फर्दर, 132 रहेगा, 132 चले जाएगा फिर, तो देन यू विल इंक्रीज योर स्टॉप लॉस एज 96 अगेन. ठीक है, सो दिस इज वन ऑफ द स्ट्रैटेजीज दैट इज वेरी मच इंपैक्टफुल व्हेन यू आर ट्रेडिंग. ठीक है, दीज आर द कॉन्सेप्ट दैट यू कैन यूज इन रियल लाइफ ट्रेडिंग. ठीक है, एंड दीज आर द स्ट्रैटेजीज. ठीक है, जो किसी इंडिकेटर पे बेस्ड नहीं है, दैट इज नॉट बेस्ड ऑन सम क्वांट. ठीक है, बट ये एक मैथ्स पे बेसिस है. ठीक है, मैथ्स पे बेस्ड है. ठीक है, दैट विल हेल्प यू टू मेक अ रियलिस्टिक अप्रोच और हाउ यू कैन कंजर्व योर कैपिटल, बिकॉज दैट इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट थिंग एंड दैट इज व्हाई आई एम सेइंग कि बिग कैपिटल इज इंपॉर्टेंट इन कंपैरिजन टू द बिग रिटर्न्स. ठीक है, यू कैन स्टिल मेक अ बिग रिटर्न्स. ठीक है, एक ओवरऑल ग्रोथ के साथ, टाइम के साथ, यू कैन स्टिल मेक अ गुड रिटर्न्स इन द मार्केट. ठीक है, बट यू शुड बी हैविंग दीज काइंड ऑफ अप्रोचेस. ओके, प्रॉपर स्टॉप लॉस, प्रॉपर टारगेट, प्रॉपर नंबर ऑफ ट्रेड्स.
okay, and a good capital, and that is how you can make good returns in the market and you will be a winner. ठीक है, तो थैंक यू सो मच गाइज. इफ यू कुछ जानने को मिला, ठीक है, कुछ पसंद आया वीडियो में, यू कैन लाइक द वीडियो, यू कैन शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स जो ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर रहे हैं या कि या फिर हु आर ऑलरेडी ट्रेडर्स एंड मेकिंग लॉसेज इन द मार्केट राइट नाउ. यू कैन शेयर दिस वीडियो विद दैम ऑल्सो. यू कैन शेयर योर व्यूज इन द कमेंट सेक्शन. इफ यू आर न्यू हियर, यू कैन सब्सक्राइब द चैनल एज वेल. थैंक यू सो मच गाइज. दिस इज योर ट्रेनर अंकित सिंह रावत. हैव अ गुड डे.